नमस्कार। जैसा कि आप सभी भी जानते हैं कि आजकल एक चीज़ बहुत ज़्यादा देखने में आ रही है, वो है कि ज़रा-सा अगर आप बारिश में भीग जाते हैं या फिर जैसे कुछ ठंडा आपने खा लिया है, फ्रिज का पानी ले लिया है, आइसक्रीम या कोल्ड ड्रिंक कुछ भी अगर आप ऐसा लेते हैं और उसके बाद अचानक से आपको गले में चुभन महसूस होने लगती है, गले में दर्द हो रहा है, हल्का-सा सिर दर्द होने लगता है, हाथ-पैरों में दर्द, नाक का बहना चालू हो जाता है और साथ ही साथ फ़ीवर भी आ जाता है। तो इस तरीके की समस्याएँ आजकल हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही हैं। इन सारी समस्याओं को जो है हम सीज़नल कफ एंड कोल्ड कहते हैं। आज हम इस वीडियो में इन सारी समस्याओं को कैसे ठीक कर सकते हैं, इनके ट्रीटमेंट के बारे में जानेंगे। तो इस वी हो सकता है कि आप भी इस समय ऐसी समस्याओं से सफ़र कर रहे हो, तो इन सारी समस्याओं से राहत पाने के लिए जो भी ट्रीटमेंट है, वो इस वीडियो में आज आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ठीक है। तो फिर आइए हम जानते हैं कि इन सारी समस्याओं को कैसे ठीक कर सकते हैं और उसका क्या-क्या कारण होता है। तो सबसे पहले बात करें कि जो कॉमन कफ कोल्ड होता है वो सीज़नल कफ कोल्ड होता है, जो कि जब भी आपका सीज़न बदलता है तब ऐसे कफ कोल्ड और इस तरीके के लक्षण आपको दिखाई देते हैं। तो इसका जो कारण है मुख्यतः वो होता है आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो जाना होता है, जिसमें आ जाती है आपका नाक, गला, श्वास नली और फेफड़े। इनमें इन्फेक्शन होता है जिसके कारण इनकी जो लेयर होती है उसमें सूजन आ जाती है और आपको इस तरीके के लक्षण दिखाई देने पड़ते हैं। ये 2 तरीके का होता है। पहला अगर इन्फेक्शन होगा तो इस कंडीशन में आपको दिखाई देगा गले में तेज़ दर्द होगा, चुभन होती है, सिर दर्द होना, बुखार आ जाना या फिर खाँसी भी चल सकती है। वहीं पे अगर एलर्जिक कंडीशन इसमें होती है तो आपको वहाँ पे बार-बार छींकें आएँगी बहुत ज़्यादा और नाक का बहना चालू हो जाता है। तो अब बात करते हैं कि इसमें डॉक्टर द्वारा मुख्यतः क्या दवाइयाँ दी जाती हैं। तो जनरली होता क्या है कि जब भी आपको इस तरीके के लक्षण दिखाई देते हैं तो आप लोग सबसे पहले जो है ना मेडिकल स्टोर जाते हैं और मेडिकल स्टोर से जाकर कफ कोल्ड की दवाई ले लेते हैं। कभी-कभी आपको उस दवाई से जो है ना कि राहत मिल जाती है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपको जब राहत नहीं मिलती है तो उस कंडीशन में आप शुरुआती दौर में ही खुद से एंटीबायोटिक लेना चालू कर देते हैं। फ्रेंड्स, स्टडी के अकॉर्डिंग कभी भी सर्दी जुकाम या कफ कोल्ड ऐसा होता है तो शुरुआती दौर में कभी भी उसमें एंटीबायोटिक नहीं लेना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर्स आपको जो है ना शुरुआती दौर में सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट में आता है हमारा सबसे पहले सेट्रिजिन, फिनाइलएप्रिन तथा पैरासिटामोल के कॉम्बिनेशन वाली दवा दे सकते हैं या फिर इसके अलावा जो मैंने एक स्क्रीन पे दवा दी है वो भी अपन स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसके साथ ही अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो इसमें हम खांसी का कफ सिरप ऐड कर सकते हैं, जो कि टर्बुटोलिन, एम्ब्रोक्सिल कॉम्बिनेशन के साथ में होता है। ये 10-10 ml सुबह शाम खाने के बाद लिया जाता है। अगर साथ ही साथ आपको बुखार भी है इसमें और बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं, गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो इसमें पैरासिटामोल 650 mg की दवा